morning, students. Today we will continue with the same topic, Nazism and rise of Hitler. And I have discussed with you in this chapter problems of Weimar Republic. ठीक है, हमेशा जब भी heading up करते हो उसके सब headings जो है वो याद रखो. Problems of Weimar Republic, First World War, Treaty of Versailles, Economic Crisis, Depression. Then inherent defects of constitution, article 48, proportional representation and coalition government, due to which majority government was not possible in Germany, and that's why it leads to different clashes among the different governments or different parties, and that's why government changed many times, ministers changed many times, and due to this we can say that collective responsibility was not there of government. So for that people suffered a lot and they lost confidence in the democratic faith. Clear? After that, in the First World War, where Germany got defeated, the impact of this on the mind of German people was very deep, and one personality named Hitler, he also wanted to regain the a position of Germany in the international market. So that's why he joined politics after First World War. Clear? And then he also made many different kinds of promises with the people. His dynamic personality, his different style of clapping, then his rallies, swastik, red symbol, red uska jo tha banner with swastik symbol, that became very popular, and he was considered as a savior in the society. People thought that Hitler could develop the Germany again, so that's why they trust him and his party, and Hitler won with the maximum number of votes in 1937. Okay, how many? 32%. At that time 32% was very high, because the trend of coalition government was there. Then when Hitler, he joined politics and he joined political party, uski party ka naam pehle kya tha? German Workers Party. Then uske baad phir National Socialist, uske baad phir Nazi Party. Aur 1933 jo important year mana jata hai, isme 28 February हिटलर ने क्या किया, राइक्सटैग पार्लियामेंट में जो फायर इंसिडेंट हुआ था उसका फायदा उठाकर, व्हेन प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग ही वाज किल्ड, देन इसने क्या किया, ही इंपोज फायर डेक्री एंड सस्पेंडेड ऑल द सिविल राइट्स, बिकॉज एट दैट टाइम डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट वाज देयर, सो पीपल दे हैड पावर टू अपोज, बट हिटलर ही टुक द पावर ऑफ पीपल by imposing civil rights, by taking back civil rights in the form of fire order. Ye fire order kaun se year mein pass hua tha? 28 Feb 1933, and after 2-3 days he passed another act, ek naya law bana diya. Is naye law ko kya kaha gaya? Enabling act, 3rd March 1933. It means he enabled Germany as a dictator country and destructed democracy. Yesterday I have discussed all in detail. And other than that, he appointed secret police, different kind of squads, troops, police not in uniform, Gestapo, so that the people who were opposing Hitler and his party, they could be controlled by sending them in the torture chambers. He made different kind of टॉर्चर चैम्बर्स, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स, टॉर्चर चैम्बर भी कह सकते हो, कैंप्स भी कह सकते हो, कैंप, कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स. कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स कैसे कैंप्स होते थे? जिनमें पॉलिटिकल लीडर्स को नजर बंद रखते थे ताकि वो अपने लीडर्स के साथ मिलकर, अपने पार्टी मैन के साथ मिलकर हिटलर के अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसीज ना करें, और इन कैंप्स को प्रॉपरली जो है वो सिक्योरिटी होती थी, और आसपास इलेक्ट्रिफाइड वायर्स होती थी, करंट होता था उन वायर्स में,
ताकि ये लोग जो हैं वो कॉन्सेंट्रेशन कैंप से अगर बचेंगे, बचकर बाहर भी निकलेंगे तो वायर्स और करंट जो है उसके कारण वो कभी भी बाहर नहीं जा पाते। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं हिटलर ही डिस्ट्रक्टेड डेमोक्रेसी एंड दिस वॉज द स्टार्टिंग ऑफ हिज डिक्टेटरशिप पॉलिसीज। तो वर्ल्ड हिस्ट्री जब भी हम पढ़ते हैं ना तो सबसे बड़ा डिक्टेटर तानाशाह जिसे कहते हैं, इसको किसको कहा जाता है, हिटलर को कहा जाता है। वन मैन इन द कंट्री, यानी कि एक ऐसा पर्सन जिसने पूरी कंट्री जर्मनी कंट्री को कंट्रोल किया। ठीक है, अब हम उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, हाउ ही डिफरेंट, हाउ विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट पॉलिसीज ही कंट्रोल्ड जर्मनी। सबसे पहले तो हमने, अब हमने बताना ना कि उसने राइज कैसे किया, उसकी पॉलिटिकल करियर बताया, फिर हमने उसके एक्ट्स बताए कि कौन से दो एक्ट्स थे, फायर डेक्री एंड एनेबलिंग एक्ट, और उसके अलग अलग पॉलिसीज जो हैं उन पॉलिसीज में हमने दो तीन तो हमने पढ़ ही लिया कि कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए, टॉर्चर चैम्बर्स, सीक्रेट पुलिस अपॉइंट की ताकि जो भी उसको अपोज कर रहे हैं उनको वो कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में डाल सके, ताकि उनकी एक्टिविटीज के ऊपर नजर रखी जाए। अब मैंने आपको बताया था कि बहुत से पॉलिटिकल लीडर जो होते हैं वो पॉजिटिव भी करते हैं और नेगेटिव भी करते हैं ना। तो हिटलर ने जो प्रॉमिसेस किए हुए थे, जैसे लेनिन के अप्रैल थीसिस आपने पढ़ा ना, ऐसे ही हिटलर ने भी लोगों के साथ कुछ प्रॉमिसेस किए थे। हमने अब ये पढ़ना है कि क्या उसने वो प्रॉमिसेस पूरे किए, द फॉर्म ऑफ रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन का मतलब क्या है कि वॉर के बाद जो डिस्ट्रक्शन हुई थी और हिटलर ने जो प्रॉमिसेस किए थे, ठीक है, क्या उसने उनको पूरा किया। रिकंस्ट्रक्शन एंड वॉर पॉलिसी, अब हमने पूरा पढ़ना बच्चे कि 1933 के बाद हिटलर ने जर्मनी को रिकंस्ट्रक्ट कैसे किया, कैसे उसने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के लिए कंट्री को तैयार किया। वॉर पॉलिसी, वॉर पॉलिसी का मतलब अल्टीमेटली उसका मोटिव क्या था कि वो जर्मनी की कंडीशन जो इंटरनेशनल मार्केट में डाउन हो गई थी उसको वापस रीगेन करना चाहता था, और जो जितने भी जर्मन एरियाज विनर कंट्रीज ने लिए थे वो एरियाज भी वापस लेना चाहता था। तो इसके लिए उसने कौन कौन सी पॉलिसीज अडॉप्ट की, रिकंस्ट्रक्शन एंड वॉर पॉलिसी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर मतलब अब हमारा जो टाइम पीरियड है, हमने अप्रोक्सीमेटली इसमें जो टाइम पीरियड हम पढ़ेंगे 1933 टू 1945, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड कब हुई थी 1945 में और स्टार्ट कब हुई थी 1939 टू 1945। तो ये टाइम पीरियड हमने पढ़ना है। 1933 एनेबलिंग एक्ट वगैरह नहीं, इसमें हम बताएंगे है ना, हम बताएंगे रिकंस्ट्रक्शन। सबसे पहले हिटलर ने जिस टाइम पीरियड में अपनी पार्टी की जो है वो कैंपेनिंग की थी, उस टाइम पीरियड में उसने कहा था 100% एम्प्लॉयमेंट। 100% एम्प्लॉयमेंट मीन्स फुल एम्प्लॉयमेंट, टू प्रोवाइड पीपल फुल एम्प्लॉयमेंट। तो ये उसने कैसे किया, क्या फुल एम्प्लॉयमेंट यानी कि एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए हिटलर ने क्या किया, कंट्री में रोड्स, सुपर हाईवेज कंस्ट्रक्शन, कैनल्स, एम्बार्कमेंट्स, ऐसे प्रोजेक्ट स्टार्ट किए, ठीक है, और जिसके कारण हम ये कह सकते हैं कि कंट्री में लोगों को धीरे धीरे लेबर जो क्लास थी उनको काम मिलना शुरू हुआ। लोगों ने रोड्स को बनाना शुरू किया तो रोड्स का मटेरियल मार्केट में बिकना शुरू हो गया। सुपर हाईवेज बनाए जाएंगे तो कितने लोगों को काम मिलेगा, इंजीनियर्स जो लोग लेबर क्लास होती है या जो आर्किटेक्ट होते हैं, ठीक है, सुपर हाईवेज बनाना शुरू किए। फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब है लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने के लिए उसने एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटीज जो है वो लोगों को धीरे धीरे देना शुरू किया। देन पीपल्स ड्रीम कार, उस टाइम पीरियड में लोगों का ड्रीम होता था कार परचेज करने, तो बहुत कम लोग ऐसे थे जो कार खरीद सकते थे, लेकिन हिटलर ने क्या किया, कार मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, वॉक्स वैगन कार, वॉक्स वैगन, ठीक है, कार कंपनी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो है वो लगाया, और कार का जो रेट था, ठीक है, वो इतना उसको कंट्रोल कर लिया कि जो लोग हैं वो इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर जो है वो कार खरीद सकते। लोगों की ड्रीम
जो लोगों का ड्रीम कार था ना, कार लेने का ड्रीम, वो उसने फुलफिल किया. और कौन सा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट? बॉक्स वैगन कार. ठीक है, और इस तरह से उसने क्या किया, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स, सुपर हाईवेज, रेलवे ट्रैक्स, ठीक है, बिल्डिंग्स. और इस तरह से कंट्री में एक, जिसे हम कहते हैं कंट्री को बूस्टअप करने के लिए, इकोनॉमी को बूस्टअप करने के लिए उसने इकोनॉमिक कंडीशन जो है उसको स्ट्रॉन्ग किया. और ऐसा उसने किसकी हेल्प से किया, यानी कि उसका एक एडवाइजर था जिसका नाम क्या था, हलमर सैशे. हलमर, हलमर HALMAR, हलमर सैशे. ठीक है, हलमर सैशे जो थे उनके इकोनॉमिस्ट थे जो उनको फाइनेंशियल एडवाइस करते थे. और उनकी हेल्प से, यानी कि वो इकोनॉमिक जो है फ्रंट में उनका बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन था हिटलर को गाइड करने में. और हिटलर ने उनकी सब एडवाइस को माना और इस तरह से धीरे धीरे इकोनॉमी को बूस्टअप किया. हलमर सैशे इकोनॉमिस्ट थे. ठीक है, और इस तरह से ये हिटलर की रिकंस्ट्रक्शन पॉलिसी, यानी कि स्टार्टिंग में पॉजिटिव था ये, एक तरह से पॉजिटिव था क्योंकि जो उसने प्रॉमिसेस किए थे, ठीक है, उन प्रॉमिसेस को धीरे धीरे उसने फुलफिल करना शुरू किया. लेकिन धीरे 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 अब हमने पढ़ना है हाउ ही टर्न फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. वो अपनी रेस के लिए बहुत अच्छा था, नॉर्डिक जर्मन आर्यन रेस, लेकिन बाकियों के लिए उसने क्या गलत किया वो भी हम इसमें पढ़ेंगे, वॉर पॉलिसी के अंडर. ठीक है, सेकेंड हमने पढ़ना बच्चे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ना एक ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, ठीक है, जिसको कहा जाता है लीग ऑफ नेशंस. इस ऑर्गेनाइजेशन, जैसे यूएनओ सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्या बना था, यूएनओ, ऐसे ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद क्या बनी थी, लीग ऑफ नेशन. इसके जितने भी मेंबर्स थे उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो आगे सेकेंड वर्ल्ड वॉर या किसी भी तरह से आगे, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में वो इतना लॉस दे चुके थे कि इन्होंने ये प्रॉमिस किया था कि आगे वॉर को कंट्रोल करेंगे, सेकेंड वर्ल्ड वॉर या वर्ल्ड में कभी भी अगर वॉर होगी तो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे. लेकिन हिटलर ने क्या किया, ही पुल्ड आउट. पुल्ड आउट का मतलब होता है उसने मेंबरशिप जो है अपने आप को लीग ऑफ नेशन से बाहर निकाल लिया. पुल्ड आउट फ्रॉम लीग ऑफ नेशन इन 1933, सेम ईयर जिस ईयर में उसने डिक्टेटरशिप एस्टेब्लिश, ही पुल्ड आउट फ्रॉम लीग ऑफ नेशन इन 1933, यानी कि अब वो लीग ऑफ नेशन का मेंबर नहीं है. ठीक है, और वो वॉर के लिए कुछ भी कर सकता है, वो अपनी कंट्री को जैसे मर्जी जो है वो मिलिटराइज करे. और ट्रिटी ऑफ वर्साई की टर्म्स को उसने क्या कर दिया, खत्म कर दिया, क्योंकि वो एक डिक्टेटर कंट्री है और उसने ये कहा कि वाइमर रिपब्लिक ने जो भी साइन किया वो उसको नहीं मानता. और धीरे धीरे हम ये कह सकते हैं कि बाकी कंट्रीज जो थी उन कंट्रीज को अब धीरे धीरे लगने लग गया था कि हिटलर जो है वो उनके अगेंस्ट वॉर प्लान कर रहा है ना. तो लेकिन बाकी विनर कंट्रीज जो हैं वो वर्ल्ड वॉर की स्टार्टिंग नहीं करना चाहते थे क्योंकि उनको पता था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में कितना लॉस हुआ. सो इसलिए धीरे धीरे हम ये कह सकते हैं कि हिटलर जो है, हिटलर ने 1933 के बाद धीरे धीरे अपनी कंट्री में कॉन्स्पिरेसीज जो है वो प्लान करना शुरू कर. ठीक है, और थर्ड फिर हम बताएंगे 1936. आप ये देखो कि 1933 से लेकर 1936 तक उसने अपनी कंट्री को कितना मिलिट्राइज जो है वो मिलिट्री बैकग्राउंड कितनी ज्यादा तैयार कर ली, दैट ही अटैक ऑन राइनलैंड जो उसकी लैंड थी. आपको याद होगा ट्रिटी ऑफ वर्साय में राइनलैंड वॉज टेकन फ्रॉम जर्मनी और हिटलर अपनी टेरिटरीज को वापस लेना चाहता था ना. तो 1936 में क्या किया, उसने राइनलैंड पे अटैक किया एंड रीकैप्चर. रीकैप्चर का मतलब रीऑक्यूपाइड. नाउ राइनलैंड वॉज अंडर द कंट्रोल ऑफ हिटलर. ठीक है, 1933 से लेकर 1936 उसने अपनी कंट्री में मिलिट्री एडवांसमेंट्स की और जिसके कारण वो इतना पावरफुल हो गया कि उसने राइनलैंड जो है उसको कंट्रोल किया, अटैक किया. एंड रीऑक्यूपाई का मतलब होता है कैप्चर कर ली. ठीक है, इसके बाद अब ये उसकी जो है वो जर्नी थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर की तरफ, यानी कि उसका प्लान था वो किस तरह से विनर कंट्रीज जो हैं उनको सबक सिखाना चाहता था ना. तो इसके लिए उसने कॉन्स्पिरेसीज जो है वो प्लान करनी शुरू कर दी. देन इन 1938, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर से इमिडिएटली एक साल पहले उसने क्या किया, ऑस्ट्रिया और जर्मनी को कंबाइन कर दिया. कंबाइन ऑस्ट्रिया एंड जर्मनी विद अ स्लोगन. उसका स्लोगन क्या था,
वो ये चाहता था, वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर, ठीक है, वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर। वन पीपल मतलब सिर्फ नॉर्डिक, वन एम्पायर सिर्फ हिटलर, वन लीडर, ठीक है, वन पीपल वन, ये उसका एक स्लोगन था, उसका जैसे हम कहते हैं ना उसकी आइडियोलॉजी का एक थीम था, वन पीपल वन एम्पायर वन लीडर। वन पीपल मतलब सिर्फ नॉर्डिक जर्मन आर्यन रेस, एम्पायर मतलब नाजी का एम्पायर, और लीडर मतलब सिर्फ नाजी, और इसलिए उसे 1938 में ऑस्ट्रिया और जर्मनी जो है उनको कंबाइन कर दिया और अपना एरिया एनलार्ज किया, टेरिटरीज को एनलार्ज किया। देन एक साल के बाद सितंबर 1939 उसने जर्मनी की नेबरिंग जो टेरिटरी थी पोलैंड, ही अटैक ऑन पोलैंड, ही अटैक ऑन पोलैंड। जब उसने पोलैंड पे अटैक किया उस टाइम पीरियड में, फिर विनर कंट्रीज जो थी उन विनर कंट्रीज को वो रोक नहीं सका, एंड दिस वाज द स्टार्टिंग ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर। वो यही तो चाहता था, ठीक है, तो क्यों वो ऐसा कर रहा था, क्योंकि वो सेकेंड वर्ल्ड जो वर्ल्ड वॉर कंट्रीज थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की जो विनर कंट्रीज थी, उनको चैलेंज देना चाहता था। और इस तरह से 1939 में उसने पोलैंड पे अटैक किया, पोलैंड पे अटैक किया तो सभी ग्रुप एक्टिव हो गए और विनर कंट्रीज जो थी उन्होंने अपना एक ग्रुप बना लिया हिटलर के अगेंस्ट, है, और इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर, दिस वॉज द स्टार्टिंग ऑफ सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर अल्टीमेटली उसकी लड़ाई जो मेन थी वो किनके साथ थी, फ्रांस एंड इंग्लैंड, ठीक है, अल्टीमेटली उनकी जो वॉर थी वो किनके साथ थी, फ्रांस और इंग्लैंड के साथ। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में फिर अलग अलग ग्रुप जो है वो बनने शुरू हुए, एक तरफ फ्रांस और इंग्लैंड और एक तरफ जर्मनी, फिर धीरे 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 बाकी ग्रुप्स भी इनके साथ जो है वो ऐड होते हुए, ठीक है। तो अब हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें तो एक तरफ थी अलाइड, इनको कहा जाता है अलाइड कंट्रीज, जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी थी, ठीक है, यूके, ब्रिटेन या इंग्लैंड भी कह सकते हो, फ्रांस, रशिया, यूएसए, ठीक है, और दूसरी तरफ जर्मनी के साथ दो और कंट्रीज ने एक एक्ट साइन किया। कौन सी दो कंट्रीज थी जर्मनी के साथ, जापान एंड इटली, 1940 में इन थ्री कंट्रीज के बीच में एक्ट साइन हुआ, आपने नाम याद रखना है, जापान, इटली एंड जर्मनी, ठीक है, 1940। और जब तीन पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, थ्री कंट्रीज इन्वॉल्व होती हैं, तो उस एक्ट को क्या कहते हैं, ट्राई पार्टाइट एक्ट। कौन से ईयर में साइन हुआ, 1940, किन कंट्रीज के बीच में, जर्मनी, जापान एंड इटली, और इन कंट्रीज को क्या कहा गया, एक्सिस पास, एक्सिस पास। फिर से सेकेंड वर्ल्ड वॉर की कंट्रीज कौन सी थी, ग्रुप वन, ग्रुप वन में आप याद रखोगे रशिया, फ्रांस, इंग्लैंड एंड यूएस। ग्रुप टू यानी कि एक्सिस कंट्रीज, एक्सिस पास कौन सी थी, जिन्होंने 1940 में ट्राइपार्टाइट एक्ट साइन किया, इन ग्रुप में कौन सी कंट्री थी, जर्मनी, जापान एंड इटली। और इस तरह से 1939 और 1940 तक सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है उसकी डिक्लेरेशन हो चुकी थी और अलग अलग ग्रुप जो है वो बनने शुरू हो गए। 1940 के बाद भी कितना टाइम लगा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म नहीं हुई, दीज कंट्रीज वर कीप ऑन अटैकिंग ऑन ईच अदर, ये लगातार एक दूसरे पे अटैक करते रहे, ठीक है। और आप ये देखो कि हिटलर जो था वो कितना ब्रेव, कितना पावरफुल था कि वो अभी भी इन विनर कंट्रीज जो हैं, ठीक है, इनको चैलेंज दे रहा था, ओपन चैलेंज दे रहा था। कैसे, उसने क्या किया, 1941 जून 1941 उसने रशिया के ऊपर अटैक किया, रशिया जिसको
यूएसएसआर या सोवियत यूनियन भी कहते हैं, सोवियत यूनियन भी कहते हैं, या फिर उस टाइम पीरियड में यूएसएसआर। ही अटैक्ड ऑन 1941 ऑन रशिया, ठीक है। और इस तरह से यूएसएसआर भी जो है वो जर्मनी की टेरिटरीज पे अटैक कर रहा था, एक तरफ उसने पोलैंड पे अटैक किया। तो लगातार कंटिन्यू 1939 के बाद, फिर 1940, फिर 1941 तक भी जर्मनी जो था वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक, जिसमें कहते हैं इम्पोर्टेंट, एक पावरफुल कंट्री जो था वो बना रहा, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू ईयर्स 42, 43, 44 वॉर वॉज कीप ऑन, यानी कि वॉर चलती रही। और किसी ने नहीं सोचा था कि वॉर जो है वो इतना लंबा टाइम जो है निकाले। बट स्टिल दीज ग्रुप वन एंड ग्रुप टू कंट्रीज, दे कीप ऑन अटैकिंग एंड फाइटिंग विद ईच अदर। और रिजल्ट, एंड रिजल्ट उसका क्या निकला, जिसका सबसे ज्यादा लॉस जापान के लोगों को हुआ 1945 में। जापान जो ट्राइपार्टाइट पैक्ट का एक पार्टी था, एक्सिस पार्स है ना, जर्मनी, इटली और जापान, जापान ने क्या किया, यूएसए का नेवल बेस, नेवी, नेवल बेस होता जहां पे नेवी का प्रॉपर जो है वो सेटअप होता है, उसको कहा जाता था पर्ल हार्बर, पर्ल हार्बर, हार्बर जहां पे शिप लोड और अनलोड होते हैं, प्रॉपर उनका नेवल स्टॉक होता है, ठीक है, पर्ल हार्बर। तो जापान ने क्या किया, यूएसए के नेवल बेस पर्ल हार्बर पे अटैक किया, ठीक है। जापान के अटैक करते ही यूएसए एक्टिव हो गया सेकेंड वर्ल्ड वॉर में, और यूएसए ने क्या किया, जापान की टू सिटीज हिरोशिमा एंड नागासाकी, ठीक है, यूएसए ड्रॉप न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट एंड दीज टू सिटीज वर टोटली डिस्ट्रक्टेड, ठीक है। देन हिरोशिमा एंड नागासाकी 1945 में जो था जापान को इतना बड़ा लॉस हुआ, एंड जापान वॉज डिफीटेड। अब तीन कंट्रीज में से जापान ऑलरेडी डिफीट हो चुका था 1945 में, इटली की पावर्स भी कम हो गई थी, अब सिर्फ बच गया जर्मनी। तो जर्मनी 1945 के बाद सेकेंड वर्ल्ड वॉर को अपोजिशन नहीं दे सकता था, ठीक है। और हिटलर को शायद ये अंदाजा हो गया होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड होगी तो उसके साथ विनर कंट्रीज क्या करेंगी, एंड फॉर दैट हिटलर ने क्या किया, ही कमिटेड सुसाइड अंडर बर्लिन बंकर्स। बर्लिन में प्लेस, जो जर्मनी का प्लेस है बर्लिन, बर्लिन में जो बंकर्स बनाए जाते हैं जहां पे सोल्जर्स कितने मंथ तक रह सकते हैं अंदर, ठीक है, और उन बंकर्स में अंदर, क्योंकि उस टाइम पर में बंकर्स में रहते थे, ऊपर तो अटैक होता था लेकिन अंदर सुरंग जैसे बनाई जाती है ना बंकर्स, ठीक है, उन बंकर्स में हिटलर जो है उसने सुसाइड किया। एंड नेक्स्ट डे न्यूज़पेपर के ऊपर इंपॉर्टेंट न्यूज थी, हिटलर रिपोर्टेड डेथ। तो लोग, आप खुद सोचो कि लोगों को कितना, जर्मनी के लोगों को कितना जो है वो खुशी हुई होगी हिटलर की ये न्यूज सुनकर। तो दिस वॉज द एंड ऑफ द तानाशाह, दिस वॉज द एंड ऑफ द हिटलर। ये कितना इंपॉर्टेंट, इतना पावरफुल, ब्रेव पर्सन जो कि अपनी कंट्री को टॉप मोस्ट कंडीशन तक पहुंचाना चाहता था, लेकिन अगर वो पॉजिटिव करता तो शायद करता, लेकिन उसका जो माइंड था वॉरफेयर, यानी कि एक सोल्जर बैकग्राउंड होने के कारण, जैसे आपने देखा नेपोलियन बोनापार्ट ही कीप ऑन फाइटिंग अटैकिंग अदर टेरिटरीज, ठीक है, इसी तरह से हिटलर जो था 1939 के बाद उसका सारा जो अटेंशन थी वो वॉर की तरफ डाइवर्ट हो गई। इवन हल्मर सेशन ने उसको जो है वो एक बार उसको वॉर्न भी किया था कि नॉट टू स्पेंड टू मच ऑन मिलिट्री वेपन्स बिकॉज इट कैन क्रिएट प्रॉब्लम इन द सोसाइटी। बट हिटलर ने क्या किया, हल्मर सेशे को भी निकाल दिया, क्योंकि जो ऐसे पर्सन होते हैं, जो डिक्टेटर होते हैं, वो किसी की पॉलिसीज को नहीं मानते, ना लोगों की ना अपने मिनिस्टर्स, और हल्मर सेशे को भी उसने अलग कर दिया। और उसके बाद धीरे धीरे हम ये कह सकते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पीरियड में 1945 तक हिटलर बाहर वर्ल्ड वॉर लड़ रहा था, उसकी नाजी पार्टी या आर्मी बाहर वर्ल्ड वॉर लड़ रही थी, लेकिन कंट्री के अंदर क्या हो रहा था, कंट्री के अंदर भी बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही थी लोगों को। जैसे हमने पढ़ा रशिया के टाइम पीरियड कि रशिया में बाहर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रही थी लेकिन रशिया के अंदर रेवोल्यूशन प्लान हो रही थी फेब्रुअरी, उसके बाद अक्टूबर। अब हम आगे पढ़ेंगे कि जर्मनी के अंदर की प्लान, कि जर्मनी के अंदर हिटलर क्या, कौन कौन सी एट्रोसिटीज
जर्मनी के लोगों के ऊपर थी. क्लियर? तो दैट वॉज ऑल अबाउट रिकंस्ट्रक्शन एंड वॉरफेयर पॉलिसी. क्लियर? हाँ जी बच्चे, ये आपने सारा इवेंट्स पढ़े हैं ना, हमने सारा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कवर किया, सेकंड वर्ल्ड वॉर में कवर किया ना, तो अब हम पढ़ेंगे नाजी पार्टी और हिटलर की आइडियोलॉजी कि उसकी फीचर्स क्या थे उसकी पार्टी की. ठीक है, ये किसी भी तरह से क्वेश्चन जो है वो आपको पूछा जा सकता है कि फीचर्स उसके क्या हैं. ठीक है, जस्ट फीचर बता लो या आइडियोलॉजी बता लो, चाहे आइडियोलॉजी कह लो या नाजी थिंकिंग कह लो इसकी, कि वो सोचता क्या था, या फिर फीचर्स भी हम कह सकते हैं ऑफ नाजी पार्टी. ठीक है, चाहे आप इसको आइडियोलॉजी कहो, चाहे नाजी थिंकिंग कहो, चाहे फीचर्स ऑफ नाजी पार्टी, क्योंकि जो हिटलर का माइंड था वही नाजी पार्टी करती थी, जो हिटलर सोचता था वही नाजी पार्टी के जो मेंबर्स थे वो करते थे. इट मींस चाहे हम ये कहें आइडियोलॉजी ऑफ नाजी पार्टी, या हम कहें नाजी थिंकिंग, या हम कहें फीचर्स ऑफ नाजी पार्टी, या हम ये कहें कि जो हिटलर था वो उसका बिलीफ या उसकी आइडियोलॉजी क्या था, तो वन एंड द सेम थिंग. ठीक है, मींस हमने अब हिटलर के माइंड के बारे में वो क्या सोचता था, एक ऐसा तानाशाह, एक ऐसा डिक्टेटर जिसने पूरे वर्ल्ड को हिलाकर रख दिया सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ना, तो ऐसे पर्सन की थिंकिंग क्या थी, वो क्या सोचता था, क्या उसने नाजी पार्टी के बारे में या क्या लोगों के बारे में उसकी थिंकिंग थी, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि एक हिटलर जो उसका डिक्टेटरशिप पॉलिसीज थी, उन पॉलिसीज के पीछे बेस क्या था, उसकी थिंकिंग क्या थी. ठीक है, नंबर वन, रेशियल पॉलिसी. उसकी रेशियल पॉलिसी क्या, रेस के रिगार्डिंग वो क्या सोचता था, वो जो सोच रहा था वही नाजी पार्टी सोचती थी. ठीक है, रेशियल, आपको मैंने बताया कि हिटलर की रेस कौन सी थी, ही बिलोंग टू नॉर्डिक जर्मन आर्यन रेस. उसने अपनी रेस को प्रमोट करने के लिए बाकी सभी रेसेस को डाउन किया, नॉर्डिक जर्मन आर्यन रेस को टॉप पे रखा और बाकी जितनी भी रेसेस थी उनको डाउन, और ऐसा करने के लिए उसने क्या किया, इन रेसेस की प्रॉपर लिस्ट निकाली और इन लिस्ट में 52 रेसेस या 52 कम्युनिटीज को क्या कर दिया, अनडिजायरेबल. अनडिजायरेबल का मतलब कि वो इन कम्युनिटीज को कंट्री में नहीं देखना चाहते. 52 कम्युनिटीज They were declared undesirable. Undesirable का मतलब कि उसने इन communities को country से निकाल देने का, deport कर देने का जो है वो decide किया. इनमें से सबसे top पे कौन सी community थी, Jewish. कौन थे Jewish? Hitler का ये मानना था कि जो Jewish थे इन्होंने ही Jesus Christ को crucify किया था, money के लिए, पैसे के लिए, मनी माइंडर थे, और इसीलिए इनकी जनरेशंस को भी जीने का कोई राइट नहीं है, ना ही जर्मनी में और ना ही जर्मनी से बाहर. तो शुरू शुरू में तो उसने क्या किया, ज्यूइश की जो कम्युनिटीज थी उनके ऊपर टॉर्चर किया, उनको एक्सप्लॉइट किया. ठीक है, लेकिन लेटर ऑन बाद में उसने इन ज्यूइश कम्युनिटीज को खत्म करना या रेस को ही खत्म कर देना, इस तरह के कुछ पॉलिसीज उसने बनाई. क्लियर? तो रेशियल पॉलिसी के अंडर वो जर्मनी में, जर्मनी को प्योरीफाई करना चाहता था, प्योर, और प्योर करने के लिए उसने क्या किया, ऐसी बहुत सी रेसेस, ऐसी बहुत सी कम्युनिटीज को उसने अनडिजायरेबल डिक्लेयर कर दिया जिनको वो जर्मनी में नहीं चाहता था. उसकी रेशियल स्टेट यानी कि जर्मनी में वो सिर्फ अपनी रेस और जिन रेसेस को वो चाहता था सिर्फ वही रेस कंट्री में रह सकती थी, बाकी रेसेस को धीरे धीरे उसने अपरूट करना शुरू कर दिया, डिपोर्ट करना शुरू कर दिया, या फिर धीरे धीरे उन्होंने रेस को ही खत्म करने का प्लान किया. ठीक है, तो आगे हम पढ़ेंगे कि कैसे उसने मास स्केल किलिंग
जब किसी रेस को खत्म करना होता तो मास स्केल किलिंग कैसे की जाती, तो वो हम आगे पढ़ेंगे कि उसकी कौन सी पॉलिसीज थी। इसमें जस्ट हम सभी पॉइंट्स को हम कंपाइल कर रहे हैं। तो नंबर वन, हमें पता होना चाहिए कि हिटलर की पॉलिसी क्या थी। वो एक रेशियल स्टेट पे बिलीव करता था जिसमें सिर्फ उसी की नॉर्दिक जर्मन आर्यन रेस और जिन रेसेस को वो लाइक करता था सिर्फ वही रह सकती थी। बाकी रेसेस को उसने क्या डिक्लेयर कर दिया, अनडिजायरेबल, बिकॉज ही वॉन्टेड टू प्योरीफाई हिज कंट्री। वो अपनी कंट्री को प्योरीफाई करना चाहता था। देन नेक्स्ट, साइंटिफिक आइडियाज, साइंटिफिक थ्योरीज, अपनी इस रेशियल जो उसकी नीड थी या रेस को प्रमोट करने की जो रीड थी, उसकी नीड थी, उसको उसने क्या किया, साइंटिफिक थ्योरीज देकर सपोर्ट किया। साइंटिफिक थ्योरीज इसने उसने क्या किया, दो साइंटिस्ट चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर, हर्बर्ट स्पेंसर की थ्योरीज को अपनी आइडियोलॉजी का पार्ट बनाया। उसने ये कहा कि डार्विन और स्पेंसर क्या कहते हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। इसका मतलब क्या है, चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर के अकॉर्डिंग प्लांट्स और जो स्पीशीज होती हैं एनिमल्स, ठीक है, उनको सेलेक्ट किया जाता है और उन्हीं प्लांट्स और उन्हीं एनिमल्स को आगे बढ़ाया जाता है जो बहुत गुड क्वालिटी के होते हैं प्लांट्स, ठीक है, और जो अननेसेसरी प्लांट्स होते हैं उनको खत्म कर दिया जाता है। इसी तरह से एनिमल्स की भी बात करें तो वर्ल्ड में जिन स्पीशीज या जितने एनिमल्स होते हैं, ठीक है, जिन एनिमल्स की जो है वो टाइप्स जो हैं जिनकी जरूरत होती है तो उनकी नस्लों को बढ़ाया जाता है या? और इस तरह से हिटलर ने क्या कहा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का मतलब क्या है कि वर्ल्ड में जो हेल्दी है, फिट है, सिर्फ उसको ही जीने का राइट है। और हेल्दी और फिट सिर्फ कौन रह सकते हैं जर्मनी में, नॉर्दिक जर्मन आर्यन रेस। और चाहे उसकी रेस के कोई हैंडीकैप या फिजिकली चैलेंज या मेंटल जो है डिसऑर्डर होते थे वो उनको भी खत्म कर देना चाहता, ठीक है। और इसीलिए उसने क्या किया, अपनी जर्मन टेरिटरीज में सिर्फ उन्हीं लोगों को रेस, नॉर्दिक जर्मन आर्यन रेस और जो हेल्दी थे और जो लोग फिट थे सिर्फ उनको ही आगे कंट्री में रहने का राइट दिया। और अगर कोई पर्सन उसकी ही नॉर्दिक जर्मन आर्यन रेस से अगर बिलोंग करता होगा लेकिन वो फिजिकली हैंडीकैप या फिजिकली चैलेंज या डिसेबल होता होगा, ब्लाइंड होता होगा या जो भी था, तो हिटलर ने उनको मारने का जो है वो ऑर्डर दी ताकि वो लोग जो हैं सोसाइटी पे बर्डन, वो उनको सोसाइटी पे बर्डन मानता, ठीक है। तो वो अपनी जर्मन आर्मी, एक जर्मन आर्मी तैयार करना चाहता था, उसके लिए वो लोग कम सोल्जर ज्यादा थे। और इसीलिए उसने क्या किया, बच्चों को स्कूल एजुकेशन में शुरू से ही मिलिट्री ट्रेनिंग कंपल्सरी कर दी। बच्चों को स्कूल्स में एजुकेशन के साथ साथ वेपन ट्रेनिंग दी जाती थी, गन मेकिंग और गन चलाने की ट्रेनिंग दी जाती थी, आर्म्स एंड एमिनेशन बनाने की ट्रेनिंग दी जाती थी ताकि वो बच्चे नहीं बल्कि सोल्जर तैयार कर सके आगे वॉर के लिए, ठीक है। तो इस तरह की थ्योरीज, नेचुरल सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन का मतलब क्या होता है, डार्विन और स्पेंसर ने क्या कहा था कि नेचुरल सिलेक्शन के बेसिस के ऊपर ही प्लांट्स और एनिमल्स का नंबर बढ़ाया जाना चाहिए, यानी कि जो सोसाइटी में जरूरी होते हैं, जो जरूरी नहीं है तो उनको हम खत्म भी कर सकते हैं, प्लांट्स, अननेसेसरी प्लांट्स। लेकिन ये तो ह्यूमन की बात थी ना, ह्यूमंस को तो नहीं खत्म कर सकते हम। हिटलर ने उसको एज अ ह्यूमन थ्योरी ले लिया, उसने ये कहा कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का मतलब क्या है, जो ह्यूमंस जो है आर्यन रेस से बिलोंग करते हैं, जो फिट हैं, सिर्फ उनको ही जीने का राइट है, बाकी जो नॉर्दिक जर्मन आर्यन रेस से नहीं बिलोंग करते या फिर हेल्दी और फिट नहीं है तो दे शुड बी डिपोर्टेड, ठीक है। Yes, now time is over. Rest I will discuss with you in the next chapter. Peculiar features of Nazi thinking. Clear? Yeah?